पुरानी खांसी को ठीक कैसे करें। बदलते मौसम के कारण लोगों में ज़्यादातर प्रॉब्लम खांसी की होती है। बार बार खांसी होने से अच्छी खासी प्रॉब्लम्स आती है। सूखी खांसी होने से जल्दी आराम नहीं मिल पाता है। सूखी खांसी होने पर कई लोग नज़रअंदाज कर देते हैं, जो एक लापरवाही साबित हो सकती है। अगर खांसी लंबे समय तक रहे तो टीबी भी हो सकता है, साथ साथ थ्रोट इन्फेक्शन को भी बढ़ावा मिलता है। इसका घरेलू उपचार कर हम अपने खांसी को काफ़ी हद तक कंट्रोल कर सकते हैं। नंबर 1, काली मिर्च। काली मिर्च को घी में भून कर खाने से खांसी में काफ़ी आराम मिलता है। नंबर 2, शहद। 1 चम्मच शहद दिन में 3 बार लें। नंबर 3, प्याज। आधा चम्मच प्याज के रस में 1 चम्मच शहद मिलाकर दिन में 2 बार लें। नंबर 4, नींबू। नींबू के रस में शहद मिलाकर दिन में 3-4 बार पिएं, इससे गले की खराश दूर होगी। नंबर 5, हल्दी। आधे कप उबले पानी में चुटकी भर हल्दी और उसमें काली मिर्च डालकर चाय की तरह पीना चाहिए, इससे भी खांसी में काफ़ी आराम मिलता है। नंबर 6, तुलसी। 1 कप पानी में तुलसी के पत्ते और एक छोटा टुकड़ा अदरक का डालकर उसमें 1 चम्मच शहद मिलाकर पीने से काफ़ी खांसी को आराम मिलता है। नंबर 7, अनानास। अनानास में ब्रोमीलेन नामक एक एंजाइम होता है जो खांसी को रोकने में मदद करता है। अध्ययनों में पता चला है कि खांसी को रोकने और कफ को ढीला करने में मदद करता है। नंबर 8, लहसुन। कटा हुआ लहसुन को भूनें, उसमें शहद मिलाकर लें या लहसुन को घी में भी भून कर ले सकते हैं, इससे भी खांसी काफ़ी हद तक कंट्रोल हो जाता है। नंबर 9, अदरक। गर्म अदरक की चाय पीना या शहद और काली मिर्च पाउडर के साथ अदरक का रस पीना चाहिए, इससे खांसी में काफ़ी आराम मिलता है। साथ साथ नमक और पानी के साथ गार्गिल करना चाहिए, इससे भी खांसी में काफ़ी आराम मिलता है। हमारे चैनल को शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें।